हाइलिक्सिया कॉफ सिरप खांसी, गले की खराश और बलगम से निजात के लिए इस्तेमाल होता है। ये गले को नरम करता है, सांस लेने में आसानी देता है और खांसी को आराम पहुंचाता है। इसमें कुदरती अज्जा शामिल हैं जो गले की सोजिश कम करते हैं और बलगम को साफ करते हैं। ये खुश्क और बलगमी दोनों किस्म की खांसी में मुफीद है। आम तौर पर दिन में 2 से 3 बार डॉक्टर के मशवरे से इस्तेमाल किया जाता है। ये शरबत सर्दी के मौसम में गले के मसाइल से बचाव के लिए भी मददगार है।